तो दोस्तों, बहनों, भाइयों, इन सिरपों को देख रहे हैं कितने सिरप मैं आपको दिखा रहा हूँ। सबसे पहले एरिनेक का नज़ला ज़ुकाम के लिए, हल्के फुल्के बुखार के लिए, और गले के इर्द गिर्द जो इन्फेक्शन होता है ना, नाक के इर्द गिर्द, उसके इलाज के लिए जेटिपार्ड है। लीवर के लिए, लीवर टॉक्सिन के लिए जब मुसलसल दवाइयाँ दी जा रही होती है ना, तो इनके जिगर के ऊपर ना बोझ पड़ता है। उस चीज़ को ठीक करने के लिए जेटिपार्ड सिरप का इस्तेमाल करवाया जाता है। तो ये जेटिपार्ड इसलिए है। आइमीसिन है जी सिरप, लिंकोमाइसिन HCI, सफ़ेद रंग की जो बोतल है उसके ऊपर लिखा हुआ है ओमीसिन। ठीक है जी, ये लिंकोमाइसिन है। फार्मूला इसका बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट देता है माशाल्लाह। और इधर जो है ना, फिर लाल शरबत है। लाल शरबत अक्सर जिक्र करता हूँ। ये फेफड़ों में जमे हुए बलगम को निकालता है, फेफड़ों के इन्फेक्शन को ख़त्म करता है। देसी है, करशी वालों का है लाल शरबत। ठीक है जी। उसके बाद आ जाते हैं जी, सदर सिरप है। सदर सिरप जो है ना, ये वाला अजमल वालों का है। ये भी फेफड़ों के इन्फेक्शन में, गले के में जो बलगम फंस जाता है, जो ये लाल शरबत और सदर सिरप, फेफड़ों में से आप मेडिकल वाली दवाइयाँ जब दे दे के थक जाते हैं ना, तो बलगम रेशा ना ख़त्म हो, तो उस चीज़ को ख़त्म करने के लिए हम इसको इस्तेमाल करवाते हैं, सदर सिरप को और लाल शरबत को। विनेक्स सिरप जो है ना, ये मेडिकल स्टोर का है। ये सांस के मसले के लिए है। ये रेशे को पतला करके निकालता है, सांस के मसले को हल करता है। 1 2 3 4 5 6 सिरप कुल मिलाकर हमने ये दिए हैं, तब जाके ये हमारे मुर्गे को ना फ़र्क पड़ा है। मुर्गा हमारा बहुत ढीला और सुस्त था। तो ये सारी दवाएं एक साथ दिखाने का मकसद यही है कि ये भाई लगी हैं दवाइयाँ, तब जाके हमारा मसला हल हुआ है और हमारा मुर्गा जो है ना माशाल्लाह खाना पीना स्टार्ट हो गया है। पहले हम इसको पोल्ट्री वाली मेडिसिन दे रहे थे, लिंकोमाइसिन, उससे फ़र्क पड़ता था, मगर इतना फ़र्क नहीं पड़ता था जितना इन दवाइयों के देने से फ़र्क पड़ गया है माशाल्लाह। काफ़ी हद तक हमारा मुर्गा बेहतर भी हो गया है, खाना पीना भी शुरू हो गया है। और सबसे बढ़कर जो है ना, इसमें एक और चीज़ का भी हमने इस्तेमाल कराया। वो क्या है? वो ग्लूकोज़ है। ग्लूकोज़ 1 लीटर पानी में कम से कम 50 से 60 ग्राम ग्लूकोज़ हमने इस्तेमाल किया है। खुला ग्लूकोज़ भी मार्केट से मिल जाता है, बकाया डब्बे वाला भी मेडिकल स्टोर से मिल जाता है, परचून वाली दुकान से भी मिल सकता है, जहाँ से भी लेंगे। 1 लीटर पानी में 50 ग्राम। तो ये इस चीज़ को बेहतर करने के लिए ये जो मेडिसिन है काफ़ी सारी मैंने दिखाई है ना, ये अभी सांस की जो मर्ज़ है ना, जो भी हमने दवाई डाली है ना, किसी से भी कोई फ़र्क नहीं पड़ा। फ़र्क पड़ा है ये सारी दवाइयाँ इकट्ठी देने से फ़र्क पड़ा है। बकाया आपकी मर्ज़ी है, इस्तेमाल करवाएं या ना करवाएं, मगर मेरा मुर्गा माशाल्लाह इससे एक्टिव होना शुरू हो गया है। मैंने कहा चलें वीडियो बनाकर अपलोड कर देता हूँ, सारे बहन भाई देख लेंगे और उनको अंदाज़ा हो जाएगा कि किस तरह मुर्गे को एक्टिव करना है और कौन सी दवाई कौन से टाइम पे आपने यूज़ करनी है। ये सारी दवाइयाँ आपको डोज भी बता दूं। एरिनेक 4 ml डाला है 1 लीटर पानी में। जेटिपार्ड 2 ml डाला है 1 लीटर पानी में। ओमीसेन जो है ना, लिंकोमाइसिन, ये भी 2 ml 1 लीटर पानी में डाला है। लाल शरबत 4 ml डाला है 1 लीटर पानी में। सदर सिरप भी 4 ml डाला है 1 लीटर पानी में। विनेक्स 3 ml डाला है 1 लीटर पानी में। ये डोज भी मैंने इसलिए बता दी, सबको पता चल जाएगा कि इतनी डोज कम से कम देनी है, तो ये फ़र्क पड़ेगा। अच्छा, ये इस मौसम की बीमारी जो है ना, ये बड़ी गंदे लेवल की बीमारी है, हटने का नाम नहीं लेती है। थोड़ी थोड़ी डोज डालने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। बकाया अल्लाह का शुक्र है रिकवरी हो गई है, मोर्टेलिटी नहीं हुई है। यही बीमारी ना मेरे तकरीबन जनवरी के शुरू में आई थी, दिसंबर का एंड और जनवरी का शुरू। उस वक्त काफ़ी मेरा नुकसान हो गया था, काफ़ी सारी मुर्गियाँ मर गई थी। अभी अल्लाह का शुक्र है मोर्टेलिटी नहीं हुई है, मोर्टेलिटी से बच गए हैं, बस अद्वियात का ख़र्चा हुआ है। बताता चलूँ जी, ये मेडिसिन भी कोई इतनी महंगी नहीं है। विनेक्स है, ठीक है जी, रेट इनके ऊपर लिखे हुए हैं। सदर सिरप 170 रुपये का आ जाता है। लाल शरबत भी 120-30 रुपये का आ जाता है। लिंकोमाइसिन, ओमीसेन 130 रुपये का है। जेटिपार 450 रुपये का और एरिनेक 150 रुपये की रेंज में है। विनेक्स भी इतनी की ही रेंज में है। तो ये पोल्ट्री का काम करने के लिए ये सारी मेडिसिन आपके पास होनी मौजूद लाजमी है। इसके बगैर आप पोल्ट्री का काम कर नहीं सकते हैं। अपने बर्ड्स को बचाने में ना किरदार अदा करेंगी ये दवाइयाँ सारी की सारी, और फिर आप इनको ना बेहतर करने में इंशाल्लाह दुआओं में याद रखेंगे अपने भाई को। ये आम रूटीन में ये जब कोई मसला हल ना हो ना, तब भी इकट्ठी डालनी पड़ती हैं ये वाली दवाइयाँ, नहीं तो हम एक एक दवाई का ही यूज़ करवाते हैं। ठीक है, जब कभी नज़ला ज़ुकाम होता है ना, एरिनेक का अकेला यूज़ करवाया जाता है। जेटिपार्ड हफ्ते में 1 दिन अलहदा यूज़ करवाते हैं।
लिंकोमाइसिन मैंने कभी इस्तेमाल नहीं की थी, पहली बार इस्तेमाल कर रहा हूँ। लाल शरबत मुझे 6वां साल हो गया है माशाल्लाह इस्तेमाल करते हुए। लाल शरबत का बहुत रिज़ल्ट होता है। गर्मियाँ आती है ना, जब इनको सांस पड़ने वाला होता है तो हम लाल शरबत और डिस्प्रिन की गोली का यूज़ इस्तेमाल करवाते रहते हैं। चले, इतनी वीडियो ही काफ़ी हो गई है, तो आपको समझने में आसानी आ गई होगी। अल्लाह ताला हर इंसान को समझने में आसानी पैदा करे और हर बहन भाई के बर्ड्स को तंदुरुस्ती अता फरमाए। जिस तरह मेरे बर्ड्स ठीक हो गए हैं ना, दुआ को हूँ सबके ही बर्ड्स इस तरह सही हों। मगर ये दवाइयाँ कोई ना तो नुमाइंदा हूँ मेडिकल स्टोर वालों का, ना ही किसी कंपनी की तरफ से कोई ये नहीं कि भी है। इधर देखें मेरे पास दवाइयाँ कितनी पड़ी हुई हैं, इधर देखें ये सारा भरा हुआ है। इसके बाद इधर देख रहे हैं ये सारी ही मेडिसिन हैं, स्प्रे भी पड़ी हुई है। ये जो 2 डब्बे हैं ना, ये वाला और ये वाला, ये स्प्रे के हैं, ठीक है। ये सारी की सारी मेडिसिन ही पोल्ट्री की मेरे पास पड़ी हुई हैं। ये सब पोल्ट्री का माल है नीचे वाले में, ये पोल्ट्री की मेडिसिन है सारी की सारी। इधर देखें आप, ब्रोमोडॉक्स है, विटालैक्स है, और वो पीछे जो है ना, अल्लाह आपका भला करेगा, क्या क्या है दवाइयाँ। अच्छा, वो फलटाडान पड़ा है, ये क्या है जी, फ्लोरफेनिकल है ना, फ्लोर वेमसेल पड़ा है जी, वेमसेल के बाद ब्रोफिन पड़ा है। अच्छा, इमोक्सन है, कोलीमोक्सन। इधर देखें मल्टीवाटामन पड़े हुए मेरे पास, अमीनो प्लस है, माइकोलैन है, ये कैल्शियम है सनाबिट का। और ये आपके भाई के पास क्या है जी, ये एडिक पड़ा हुआ है, ठीक है जी, एडिक प्लस है। इधर IBOCFR है, इधर गम्बोरेक्स पड़ा है। ये स्प्रे वाली हैं बका, उसमें भी किसी में कोई नुस्खे पड़े हुए, तो वो खोल के देखने पड़ेंगे क्योंकि बंद है। उसमें अमोनियम नाइट्रेट है कि पता नहीं क्या क्या है, यानी कि अभी और भी कुछ पड़ा हुआ। इधर देखें कितनी मेडिसिनें पड़ी हुई हैं जो इस्तेमाल होती हैं इस पोल्ट्री के काम में। तो बगैर इसमें मैंने बुखार वाला सिरप भूल गया हूँ, पैरासीटामोल भी डाला है दोस्तों, ठीक है ना, पैरासीटामोल भी 2 से 3 ml डाला है। तो ये दिखाने का मकसद ये था कि इसी तरह ही मेडिसिनें यूज़ होती हैं। मेडिसिन के बगैर पोल्ट्री का कारोबार नहीं किया जा सकता। अगर आपके पास मेडिसिन नहीं है तो समझें कि आप ज़्यादा तादाद में बर्ड्स नहीं पाल सकते। जब भी आपके पास क्वांटिटी में माल होगा ना, ये मेडिसिनें रखनी आपके पास लाजमी होंगी, क्योंकि बर वक्त कोई भी बीमारी आती है तो आपके पास मेडिसिन होना लाजमी है। और किस तरह आप मेडिसिन का इस्तेमाल यूज़ करवाएंगे, कौन सी कब मेडिसिन इस्तेमाल यूज़ होती है, ये सारी चीज़ें जो है ना आपको समझनी पड़ेंगी और इसका इस्तेमाल लाजमी करना पड़ेगा, नहीं तो फिर मोर्टेलिटी शदीद अंदाज में होती है। तो ठीक है दोस्तों, दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह ताला दोबारा नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे और बताएंगे आपको कि कैसे आपने भी अपने बर्ड्स को ठीक करना है और कैसे इनके भी बेहतरी लानी है अपने फ्लॉक में। अल्लाह हाफिज़ जी।